अगर आपके मोबाइल की आवाज़ अचानक से बंद हो गई है, कॉल की भी आवाज़ नहीं आ रही, वीडियो प्ले करते हैं लेकिन उसकी भी ऑडियो नहीं आ रही, या स्पीकर बहुत कम आवाज़ कर रहा है, तो नया स्पीकर खरीदने से पहले सिर्फ 2 मिनट रुक जाइए। आज मैं आपको ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन्हें 90% लोग चेक ही नहीं करते, और हो सकता है आपका फ़ोन बिना पैसे खर्च किए ठीक हो जाए। इसीलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक स्मार्ट इन्फॉर्मेशन। आज मैं आपको एक एक करके सभी जरूरी सेटिंग बताऊंगा जिनकी वजह से मोबाइल की आवाज़ बंद हो सकती है। हर स्टेप के बाद अपनी आवाज़ चेक करते रहिए। स्टेप 1, वॉल्यूम सेटिंग। सबसे पहले मोबाइल सेटिंग खोलिए। अब यहाँ पर आपको मिलेगा ऑप्शन साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएं। आपको यहाँ मिलेगा मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम और रिंग वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम। आप साइड का बटन दबा के भी ये चीज़ चेक कर सकते हैं। कई बार इनमें से कोई वॉल्यूम 0 होता है। सभी वॉल्यूम को पूरी तरीके से बढ़ा लीजिए, सभी वॉल्यूम को फुल कर लीजिए। अब कोई यूट्यूब वॉल्यूम प्ले करके चेक करिए। अगर अभी भी आवाज़ नहीं आई है तो अगली सेटिंग और भी जरूरी है। स्टेप 2, ब्लूटूथ चेक करें। सेटिंग में जाएं या नीचे स्क्रॉल कीजिए। अब ब्लूटूथ खोलिए। अगर आपका ब्लूटूथ ऑन है और किसी एयरबड से या स्पीकर या कार से कनेक्ट है तो मोबाइल का साउंड उसी डिवाइस में जा रहा होगा। ब्लूटूथ को ऑफ कर दीजिए। अब फिर से आवाज़ चेक करें। स्टेप 3, डू नॉट डिस्टर्ब। वापस सेटिंग में जाएंगे आप और यहाँ पर आप देखेंगे डू नॉट डिस्टर्ब। फोकस मोड सर्च करें। यहाँ पर आपको सेटिंग मिल सकती है नोटिफिकेशन में। अगर आपको सेटिंग नहीं मिल रही तो आप सर्च भी कर सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब। सेटिंग ओपन हो जाएगी, इसको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अगर आपका डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग अगर ऑन है, कई बार फ़ोन में कॉल और नोटिफिकेशन की आवाज़ बंद हो सकती है, इसीलिए इस सेटिंग को ऑफ कर दीजिए। स्टेप 4, स्पीकर क्लीनर। अगर आवाज़ अभी भी कम आ रही है तो पहले स्पीकर की गिल को ध्यान से देखें। धूल या मिट्टी जमा हो सकती है। सॉफ्ट ब्रश या साफ कपड़े से धीरे धीरे साफ करें। कभी भी पिन या नीडल्स या नोकीली चीज का इस्तेमाल मत कीजिए, इससे स्पीकर खराब हो सकता है। स्टेप 5, रीसेट। अब फोन में एक बार रीसेट करें। कई बार छोटी सी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम रीसेट से भी ठीक हो जाती है। रीसेट करने के बाद फिर से आवाज़ चेक करें। स्टेप 6, सेफ मोड ऑन करें। अगर कोई ऐप आवाज़ को रोक रही है तो सेफ मोड में पता चल जाएगा। पावर बटन पर ऑफ पर लॉन्ग प्रेस करें। सेफ मोड चुनें। अगर सेफ मोड में आवाज़ आने लगे तो हाल ही में इंस्टॉल किए गए ऐप प्रॉब्लम कर रहे हैं, उन्हें अनइंस्टॉल कर दीजिए। स्टेप 7, साउंड इफेक्ट। सेटिंग में सर्च करें डॉल्बी एटमॉस या साउंड इफेक्ट या ऑडियो सेटिंग। अगर कोई गलत ऑडियो प्रोफाइल सेट है तो उसे नॉर्मल या ऑटो पे कर दें। स्टेप 8, ऐप परमिशन। अगर सिर्फ व्हाट्सएप, यूट्यूब और इंस्टाग्राम में आवाज़ नहीं आ रही तो आपको सेटिंग में जाएं और ऐप्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए। ज़रूरत हो तो कैचे क्लियर करें, ऐप को अपडेट करें और फिर दोबारा चेक करें, और आप क्लियर डाटा भी कर सकते हैं, लेकिन इससे आपकी आईडी लॉग आउट हो जाएगी। स्टेप 9, सॉफ्टवेयर अपडेट। अब आप सेटिंग में जाएं और सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करें। अगर आपके मोबाइल में अपडेट अवेलेबल है तो उसे इंस्टॉल कर लें। कई बार साउंड बग्स अपडेट से भी ठीक हो जाता है। फाइनली स्टेप। अब आते हैं लास्ट सेटिंग में, जो कि मैंने बताया सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर ये सब सेटिंग भी आपने की और इसके बाद भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही तो लास्ट में ये सेटिंग भी अप्लाई कर सकते हैं आप। इसके लिए सिंपल सेटिंग में जाएंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे। आप ये सेटिंग सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पास आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, उस पर क्लिक करेंगे। फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर मिलेगा रीसेट सेटिंग, उस पर क्लिक करेंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पास और भी ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग और डाटा फैक्ट्री रीसेट भी मिल जाएगा। लेकिन हमें कोई सेटिंग रीसेट नहीं करना, सिंपली हमें सिर्फ करना है रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए आप कि रीसेट ऑल सेटिंग करने से आपकी, जैसे आप देख, सिक्योरिटी स्ट्रिंग, लैंग्वेज, अकाउंट, पर्सनल डाटा और सेटिंग एंड वाइब्रेट ऐप्स की डाउनलोड, यानी कि आपके मोबाइल की जो वाईफाई कनेक्शन होता है, ब्लूटूथ एक्टिविटी होती है, या लैंग्वेज आपने सेट की है, या मोबाइल की कोई सेटिंग आपने की है, यानी अपने मोबाइल को पूरी तरीके से आपने कस्टमाइज किया है, तो मोबाइल आपका पूरी तरीके से नया सेटिंग हो जाएगी। जैसे आप मोबाइल लाए तो उसी तरीके से आपकी सेटिंग हो जाएगी, लेकिन आपका डाटा लॉस नहीं होगा, यानी कि आपके मोबाइल नंबर, फ़ोटो, वीडियो वगैरह डिलीट नहीं होंगे, सिर्फ आपकी मोबाइल सेटिंग रीसेट होगी। तो सिंपली इस पर आप क्लिक करेंगे रीसेट सेटिंग पे, और जैसे मैंने बताया अगर आपको ये सेटिंग नहीं मिलती तो आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। ऊपर यहाँ पर सर्च करेंगे रीसेट ऑल सेटिंग, या सिर्फ रीसेट भी आप लिखेंगे तब भी आपके यहाँ पास खुल जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो इसी तरीके से आप यहाँ पास आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग,
इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ना पैटर्न लॉक ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको देखो रिसेट, उस पर क्लिक करेंगे और कुछ देर आपको वेट करना होगा, क्योंकि मोबाइल आपका ऑफ होके ऑन होगा और आपको मोबाइल को बिल्कुल छेड़ना नहीं है। आपको सिर्फ कुछ मिनट तक वेट करना है, खुद ऑटोमेटिक आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा। आपको ये आप वीडियो प्ले करके चेक करें कि आपके मोबाइल की आवाज़ आई कि नहीं आई। फाइनल स्टेप, अगर अभी भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही, या स्पीकर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा, या कॉल में भी आवाज़ नहीं आ रही, या हेडफोन लगाते समय भी आवाज़ नहीं आ रही, तो संभव हो सकता है कि स्पीकर की ऑडियो ऐसी या हार्डवेयर में समस्या हो। ऐसी स्थिति में आप सर्विस सेंटर में जाके चेक करा सकते हैं। अगर आपकी इनमें से कोई सेटिंग करने के बाद आपके मोबाइल की आवाज़ वापस आ गई है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कौन सी सेटिंग आपके मोबाइल में काम की, ताकि दूसरों को भी हेल्प मिल सके। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें, और चैनल टेक स्मार्ट इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।